हेलो स्टूडेंट्स, आई एम नियति चौहान, असिस्टेंट प्रोफेसर एट एलजी इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी। इन टुडेज सेशन आई विल डिस्कस वर्किंग ऑफ डीसीएस। दिस टॉपिक इज लास्ट टॉपिक ऑफ चैप्टर 1। समटाइम इन एग्जाम क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड एक्सप्लेन वर्किंग ऑफ डीसीएस। Okay, and also another way question can be asked, explain process of DCS. Okay, so let's see this question. In introduction lecture, I have discussed in chapter 2, we will study some hardware of DCS, and in chapter 3 we will discuss software of DCS. So in chapter 1, some basic information about hardware flow and software flow in DCS. So working of DCS can be divided into two parts. Number 1, hardware flow, and number 2, software flow. Let's see first hardware flow. In this diagram, you can see, now I am discussing about hardware flow. In this diagram, one process is shown and signal means sensors and transducers signal goes to in transmitter, right? And transmitter signal goes to in junction, means transmitter signal goes to field junction box, and from field junction box signal goes to multi-core cable, and from multi-core cable signal goes to main junction box, and from main junction box the signal goes to marshalling cabinet. That means we will connect marshalling cabinet in between panel and DCS, means marshalling cabinet को हम DCS की panel है और जो हमारा junction है उसके center में हम लगाएंगे, और marshalling cabinet से जो input output है वो हम यहाँ पे control panel में भेजेंगे, एंड कंट्रोल पैनल से इनपुट आउटपुट कार्ड्स में जाएंगे वो वायर्स, एंड फ्रॉम इनपुट आउटपुट कार्ड एंड वायर्स गोज टू डीसीएस कंट्रोलर, एंड फ्रॉम डीसीएस कंट्रोलर हियर सिस्टम बिकम्स क्लोज लूप, राइट? सो फ्रॉम डीसीएस कंट्रोलर सिग्नल गोज टू इनपुट आउटपुट, एंड फ्रॉम इनपुट आउटपुट गोज टू कंट्रोल पैनल, एंड फ्रॉम control panel to marshalling. So this is one cycle, right? And signal back to in process. So let's discuss one by one points. In hardware flow, please this theory write down in your notebook, and I have discussed with point to point. Okay, hardware flow. In all processes, sensor unit or transmitters measure process variable from the process through which the status of process is known. Means in all processes, sensor unit or transmitters
measure process variable from the process through which the status of process is known. मतलब कि जो सेंसर एंड ट्रांसड्यूसर हम लगाते हैं तो उनका काम क्या है, प्रोसेस वेरिएबल को सेंस करने का. तो उसके थ्रू हमें पता चलता है कि प्रोसेस कैसे चल रही है. द फ्लो ऑफ द सिग्नल स्टार्ट्स फ्रॉम द ट्रांसमीटर. मैंने पहले ही आपको बताया कि जो सेंसर्स एंड ट्रांसड्यूसर का सिग्नल है वो हम ट्रांसमीटर में भेजेंगे. तो हमारा जो फ्लो है, प्रोसेस फ्लो, वो ट्रांसमीटर से स्टार्ट होगा. द सिग्नल फ्रॉम द ट्रांसमीटर पासिस टू द फील्ड जंक्शन बॉक्स. मीन्स फ्रॉम ट्रांसमीटर सिग्नल गोज टू इन जंक्शन बॉक्स and where a number of wires come from different other sensor. मतलब कि जो जंक्शन बॉक्स में जो वायर्स आए हैं, वो जो सेंसर्स हमने लगाए हैं उसमें से वो वायर्स ट्रांसमीटर में गए और ट्रांसमीटर से जंक्शन बॉक्स में वो वायर आए. From जंक्शन बॉक्स, फ्रॉम फील्ड जंक्शन बॉक्स थ्रू मल्टी कोर केबल इट गोज टू द मेन जंक्शन बॉक्स. मीन्स फ्रॉम जंक्शन बॉक्स वायर्स गोज टू इन मल्टी कोर केबल and it goes to the main junction box. From it comes to marshalling cabinet where wires enter into control panel from the junction. Means here you can see in diagram from multi-core cable to wires goes to in main junction box, right? Here in junction box diagram you can see that transmitter's wire goes to in main junction box, right? That is फील्ड जंक्शन बॉक्स. मतलब कि यहाँ के जो यहाँ पे जो फील्ड के वायर्स हमने कनेक्ट किए हैं वो ये वाले जंक्शन बॉक्स में होंगे. फिर फील्ड जंक्शन बॉक्स से मल्टीकोर केबल, मतलब कि जो वायर आगे हम मेन जंक्शन बॉक्स में ले जाएंगे तो उसके लिए यहाँ पे उसको पाथ देना पड़ेगा वायर्स को जाने के लिए, ठीक है? तो ये मल्टीकोर केबल में गए, मल्टीकोर केबल में से मेन जंक्शन बॉक्स में गए एंड फ्रॉम मेन जंक्शन बॉक्स वायर्स गोज टू इन मार्शलिंग कैबिनेट. मार्शलिंग कैबिनेट में हम यहाँ पे जो कंट्रोल पैनल्स में जो वायर भेजेंगे वो यहाँ से हम सेंड करेंगे, ठीक है? तो डीसीएस पैनल एंड जो फील्ड जंक्शन बॉक्स होता है उसके बीच में हमें मार्शलिंग कैबिनेट लगाना पड़ता है एंड फ्रॉम कंट्रोल पैनल टू वायर्स गोज टू इन इनपुट आउटपुट कार्ड्स एंड फ्रॉम इनपुट आउटपुट कार्ड्स टू गो टू इन डीसीएस कंट्रोलर. सो हियर आई हैव रिटन इन कंट्रोल पैनल controller and input output cards are placed. After signal entering the control panel, the signal wire is connected to the input output card of the controller with or without relay card. Means कोई industry में relay card use करते हैं,
किसी में नहीं करते हैं, ओके? सो डिपेंड ऑन प्रोसेस। कंट्रोलर thereby processes the data according to the logic created and gives output to the final control element through output cards following the same route. Means controller thereby process the data according to the logic created. मतलब उसमें जो लॉजिक जो प्रोग्रामिंग किया है उसके अकॉर्डिंग वो वर्क करेगा, राइट? और उसका जो आउटपुट है डीसीएस कंट्रोलर से वो रिटर्न में आउटपुट कार्ड में जाएगा और सेम रूट वो फॉलो करेगा, राइट? एंड में वो फाइनल जो हमारी प्रोसेस थी जहां पे हमने स्टार्ट किया था वहां पे वो आ जाएगा, ठीक है? वो सिग्नल। नेक्स्ट सॉफ्टवेयर फ्लो। द बेसिक पर्पस ऑफ द सॉफ्टवेयर इज स्कैन। हम जब भी सॉफ्टवेयर लगाते हैं तो उसका पर्पस क्या है? स्कैन करना, ठीक है? और यहाँ पे जो हमने यूज किया है वो स्कैनिंग के लिए यूज किया है। देयर इज अ स्कैन साइकिल दैट मस्ट बी कंप्लीटेड for the execution of a necessary instruction to control the process. Means जो scan cycle है वो complete होती है, okay? तो उसमें program execute होगा, जो हमने जो भी logic develop किया है जो control process के according, right? तो वो हमने logic वहां पर develop किया है तो उसके according cycles स्कैन होगी और एग्जीक्यूट होगा प्रोग्राम। द यूजर्स एस्टेब्लिश द स्कैन पीरियड व्हाइल कॉन्फिगरिंग डीसीएस एंड द फॉलोइंग स्टेप्स आर परफॉर्म्ड फॉर ईच स्कैन पीरियड। मतलब वो जो स्टेप फॉलो करेंगे वो नीचे नेक्स्ट पीपीटी में दिखाए हैं। Initially, the software scan or checks the input from the process through the input cards are checked. मतलब initially जो software है वो scan करता है जो input card में हमने जो input दिया है वो, then the values are updated in the program and according to the logic prepared by the programmer the output values are decided. इसका मीनिंग ये होता है, then the values are updated in program. मतलब हम वैल्यू कुछ अपडेट करते हैं और जो हमने लॉजिक प्रिपेयर किया है जो प्रोग्रामर ने, राइट? तो वही वैल्यू फाइनल में कंसीडर होती है, ठीक है? दिस आउटपुट्स देन गो टू द फील्ड थ्रू आउटपुट कार्ड्स। मतलब जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट हुआ है जिसमें हमने लॉजिक डेवलप किया है तो वो जो आउटपुट कार्ड्स हमने लगाए थे तो वो आउटपुट कार्ड्स थ्रू वो फील्ड में जाता है वो आउटपुट। इन एडिशन द स्टेटस इज अपडेटेड इन द स्काडा एंड द चेंजेस आर स्टोर्ड फॉर फ्यूचर रेफरेंस इन हिस्टोरियन, राइट? जो भी हम चेंजेस करते हैं वो स्काडा में भी अपडेट कर देते हैं और फ्यूचर रेफरेंस के लिए रखते हैं। अगर कोई प्रोसेस में फॉल्ट आता है, अगर हमने एलआरएम लगाया है, राइट? तो वो भी हम प्रोग्राम में वो लॉजिक डेवलप करते हैं, ठीक है? तो नेक्स्ट लाइन में वही लिखा है, एनी एलआरएम दैट इज द डेविएशंस इन द प्रोसेस आर देयर
then they are also recorded and stored, right? Next. Here our chapter 1 is completed. You can see in question bank. Today I have discussed question 1. Explain the information flow in DCS, right? And in question 1, with net sketch, explain various level in distributed control system. So in this question, first you have to explain various levels in distributed control system. Then after, write down information flow in DCS, right? So today our chapter 1 is completed, okay? And in next lecture I will start chapter 2, DCS basic packages, and our topic will be, first topic will be input output of DCS, right? And please, जो भी मैं चला रही हूँ वो नोट डाउन करते रहो, ठीक है? कुछ डाउट हो तो आप मुझे, यू कैन आस्क मी, राइट? सारे क्वेश्चंस जो चलाए हैं वो आप कॉपी कर लेना अपनी नोटबुक में चैप्टर वन के. फिर लास्ट में जब एग्जाम होगी तब आपको वीडियोस ढूंढने पड़ेंगे, बहुत टफ हो जाएगा. तो जितने भी सेशन हुए हैं वो आप अपने नोटबुक में नोट डाउन करते रहो. ओके, थैंक यू.